Hello everyone and greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Namaskar, aap sabko Prabhu Yeshu Masih ke naam mein abhivadan. This is Rise of the Joshua Generation. Ye Yahushu Pidi ki uday hai. A program designed to train and equip the end time army of God. Ye karyakram isliye taiyar kiya gaya hai ki antim dinon ki sena ke liye parmeshwar ke liye taiyar karne paaye. We have been learning about the various strategy and characteristics of God's end time army. Parmeshwar ki antim dinon ki sena ki kai prakar ki ranniti aur unke swabhav ko seekh rahe hain. Especially in the context of Ephesians chapter 6 verses 10 to 18. Khas reeti se Ephesians chhata adhyay ke 10 se 18 pad ke sandarbh mein. Let's read verse 15 today. I am aaj 15th pad ko padhein. And as shoes for your feet, having put on the readiness given by the gospel of peace. Aur paavon mein mel ke susamachar ki taiyari ke joote pehen kar. Shoes of the gospel of peace. Shanti ki susamachar ki joote. Now this is very interesting. Bahut hi dilchasp hai. When do you wear shoes? Kab aap joote pehante hain? To go to someone else. Kahin jana ho to. To go to a neighbor's house. अपने पड़ोसी के घर जाना हो तो. To go to other places. दूसरे जगह जाने के लिए. To go and meet friends and other family members. बाकी अन्य रिश्तेदार या दोस्तों से मिलने के लिए. When you go to church. जब आप कलीसिया जाते हैं. You wear shoes. आप जूते पहनते हैं. The Bible says it very interestingly. बाइबल बहुत ही दिलचस्प रीति से बताता है. Whenever you bend down to put your shoes. जब भी आप झुकते हैं अपने जूता पहनने के लिए. When you are tightening your shoelace, जब भी आपकी जूते के फेते को खसते हैं, do it so that you are going to preach the gospel of peace. जब भी आप जूते के फेते को खसते हैं, when you bend down, जब झुकते हैं, think one thing, my dear brothers and sisters. एक बात को याद रखिए मेरे प्रिय भाइयों बहनों. What good news do I have to take to my people? मेरे पास क्या शुभ संदेश है कि अपने लोगों के लिए ले जाऊं? Gospel means good news. सुसमाचार का मतलब शुभ संदेश. So we should wear our shoes when we have to give good news. हमें जूते तब पहनना है कि जब जाना पड़ता है शुभ संदेश देने के लिए. Don't wear your shoes to spread falsehood and gossip and rumor. जूता इसलिए मत पहनिए कि झूठी फुसफुसाने को और लोगों के बारे में बुरे बातों को फैलाने के लिए. When you are ready to go to your neighbor's house, जब आप तैयार हैं अपने पड़ोसी के घर जाने के लिए. Then you bend down, तब आप झुकते हैं. Tighten your shoelace, अपने जूते के फीते को कसते हैं. And just think, और सोचिए. What good news do I have for him? उसके लिए शुभ संदेश मेरे पास क्या है? Some word of encouragement, प्रोत्साहन का वचन. Some word of joy, आनंद का वचन. Some word that will give him hope, कुछ वचन जो उसे आशा दे सके. Some word that will lift him up, कुछ वचन जो उसे उठा सके. That will be a blessing to him, उसके लिए वो आशीष बनेगा. The word says put on the shoes of the gospel of peace, बाइबल बताता है मेल की सुसमाचार की जूते पहन लो. When you put on that shoes, जब वो आप जूता पहनते हैं, you are ready to make peace, आप तैयार हैं शांति बनाने के लिए. बट इन मॉडर्न टाइम्स वी सी, मगर वर्तमान के समय पर हम देखते हैं, पीपल आर ऑलवेज रेडी टू क्रिएट अ फाइट, लोग तैयार रहते हैं एक दूसरे की झगड़ा शुरुआत करने की. दे आर मोर रेडी फॉर डिसएग्रीमेंट्स, असहमति के ऊपर वो तैयार रहते हैं. दे आर रेडी टू पुल समवन डाउन, किसी को नीचे गिराने के लिए तैयार रहते हैं. सम पीपल हैव मेड इट अ मिशन ऑफ देयर लाइफ टू सी समवन फेल, लोगों ने अपना लक्ष्य ही बना लिया कि दूसरों को हरा कर देखने के लिए. टू स्पीक अगेंस्ट अदर मिनिस्ट्रीज, दूसरे सेविकाई के विरोध में बात करने के लिए. टू स्पीक अगेंस्ट सम अदर पर्सन, दूसरे लोगों के विरोध में बात करने के लिए. टू स्पीक अगेंस्ट समवन हुम वी डोंट नो इवन, दूसरे के विरोध में बात करने के लिए जिसके विषय में कभी हमने जाना ही नहीं है. दैट इज अ वेरी डेंजरस वेपन, बहुत ही खतरनाक हथियार है ये. दैट विल डिस्ट्रॉय यू माय डियर फ्रेंड्स, प्रिय मित्रों आपको नाश कर देगा. The word says, Bible बताता है, put on the shoes, जूता पहन लें. And there is a very beautiful description about the shoes, जूता का एक अच्छा एक विवरण है. That shoes brings good news, जो जूता जो आपके लिए शुभ संदेश ले आता है. My dear friends, प्रिय मित्रों, is your shoes taking good news to people around you? क्या आपके जूते अपने हृदय गत लोगों के लिए शुभ संदेश ले जाता है? Do people become happy when they see you coming towards them? क्या लोग खुश हो जाते हैं जब आपको देखते हैं उनके तरफ जाते हुए?
Do they find hope when they see you coming towards them? जब आप उनके करीब आते हैं, आप में क्या वो आशा पाते हैं? Do people say, yes, this person is a man of God? क्या लोग कहते हैं, हाँ, यही परमेश्वर का जन है? I know he will pray for me. जानता हूँ कि वो मेरे लिए प्रार्थना करेगा. I know I can confide in him. हाँ, मैं उन पर भरोसा रख सकता हूँ. I know that he will train me in godly ways. मैं जानता हूँ कि वो मुझे परमेश्वरीय राहों में मुझे प्रशिक्षण देगा. I know he will help me heal my broken heart. मैं जानता हूँ कि मेरे टूटे मन को वो चंगाई दे सकते हैं. This is the shoe of the gospel of peace. यही शांति की सुसमाचार की जूते हैं. When you wear your shoes and stand up, जब आप जूते पहन के खड़े होते हैं, let no man dread you. जब आप जूते पहन के खड़े होते हैं, कोई भी व्यक्ति आपसे डरने ना पाए. Let people not say, here comes the gossiper. ऐसा ना कहने पाए, देखो फुसफुसाने वाला आ गया है. Here comes the destroyer of peace. शांति को जो है तोड़ने वाला आ गया करके ना कहने पाए. Let people not tell that about us. ऐसा हमारे बारे में लोग कहने ना पाए. Next time, even when you are wearing physical shoes. अगले बार जबकि आप अपनी शारीरिक जूता क्यों ना पहनते हो. Make it a habit. एक आदत बना लीजिए. Just ask yourself a question. अपने आप से एक सवाल करिए. What good news do I have today? आज मेरे पास शुभ संदेश क्या है? What can I take today? आज क्या मैं ले जा सकता हूँ? Blessed are the peacemakers. मेल करने वाले धन्य हैं. They shall be called the children of God. वे परमेश्वर के संतान कहलाएंगे. Let's read verse 16 now. आइए हम अब 16वें वचन को पढ़ेंगे. In all circumstances, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming darts of the evil one. और इन सब के साथ विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहो, जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको. In ancient times when people used to carry a shield. प्राचीन काल में लोग ढाल उठा के चलते थे. That shield used to protect them from the darts and spears of the enemy. और वो ढाल शत्रु के भाले और तीर से उन्हें बचाता था. Not only that, they use that shield to crush the enemy. सिर्फ इतना ही नहीं, वो उस ढाल को इस्तेमाल करते थे कि शत्रु को जय कुचलने के लिए. And they used to move with the help of that shield. उस ढाल के मदद से वो आगे बढ़ते रहते थे. In Roman times, रोमी राज्य के समय पर, the shield used to cover almost 90% of their body. वो ढाल एक व्यक्ति की 90% को जो है ढक लेता था. So they used to make a barricade of shields. और वो ढाल को इस्तेमाल करते ही रुकावट की एक जो है दीवार तैयार करते थे. And they used to move ahead. आगे आगे वो बढ़ते रहते थे. Even when people threw stones at the Roman soldiers. जबकि अगर लोग पत्थर भी फेंकने लग जाए रोमी सैनिक के ऊपर. People used to hit with spears. लोग भाले से मारते थे. They used to throw darts. वे तीर मारा करते थे. But this army kept on going forward. मगर ये सेना जो है आगे बढ़ता ही रहता था. They kept moving forward. आगे बढ़ते ही रहते थे. Nothing could stop the Roman army. कोई भी बात रोमी सैनिकों को रोक नहीं पाया. The shields made them so powerful. वो ढाल उन्हें इतना बलवंत कर दिया. My dear brothers and sisters, मेरे प्रिय भाइयों बहनों, this shield will help you move forward in your journey. और ये ढाल आपके यात्रा में आगे बढ़ने के लिए मदद करेगा. It will protect you from the darts of the enemy. शत्रु के उन तीरों से वो आपको सुरक्षित रखेगा. The journey may seem slow. यात्रा शायद आपको धीरे लगे. And in ancient times, the shield were quite heavy. प्राचीन काल में वो ढाल ज्यादा ही वजनदार होता था. And there was another man carrying that shield. और एक दूसरा व्यक्ति उस ढाल को उठा के चलता है. His job was just to carry the shield. उसका काम सिर्फ उस ढाल को उठाने का है. And then he moved along with the shield. और वो ढाल के साथ साथ चलता रहता है. A shield protects a person's life. एक ढाल एक व्यक्ति की जीवन को सुरक्षित रखता है. Paul is saying this because he had seen the Roman shield. पौलुस इसे इसलिए कह पाते हैं, रोमियों की उन ढालों को उसने देखा है. He had experienced how the shield protected a Roman soldier. उन्हें वो अनुभव है कि एक रोमिक सैनिक को
कैसे ढाल सुरक्षित रखता है। इन द एंड टाइम्स यू कैनॉट मूव अहेड विदाउट फेथ। इन दिनों में आप विश्वास के बिना आगे बढ़ नहीं सकते हैं। वी हैव टू बिलीव दैट गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ ऑल सिचुएशंस। हमें विश्वास करना है कि परमेश्वर ही हर परिस्थिति का अपने नियंत्रण में रखा है। इफ यू डोंट बिलीव दैट गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ योर लाइफ, अगर आप विश्वास नहीं करते कि परमेश्वर आपके जीवन का अपने नियंत्रण में रखा है, देन योर लाइफ इज गोइंग टू फॉल अपार्ट माय डियर फ्रेंड्स। मैं कहता हूं प्रिय मित्र, आपकी जीवन जो है नाश हो जाएगा, गिर पड़ेगा। द शील्ड ऑफ फेथ, विश्वास का ढाल। इट मे बी ए स्लो जर्नी इन योर लाइफ, आपके जीवन की एक धीरे सफर हो सकता है। यू मे फील दैट यू आर वॉकिंग अहेड वेरी स्लोली, आपको महसूस होगा कि आप धीरे धीरे आगे चल रहे हैं। थिंग्स शुड हैव बीन मच फास्टर, चीजें तो और तेज हो जाना चाहिए था। बट इट्स नॉट गोइंग एज यू प्लान्ड, जैसे आपने योजना बनाया वैसा नहीं चल रहा है। बट ब्लेस्ड इज ही हु मूव्स अहेड, धन्य वे जो आगे बढ़ता रहता है। हाउएवर स्लोली इट मे सीम, दिखने में कितनी भी देर क्यों ना लगे, डोंट स्टॉप, रुकिए मत। कीप मूविंग अहेड स्लोली, धीरे धीरे आगे बढ़ते ही रहिए। टेक होल्ड ऑफ द शील्ड ऑफ फेथ, विश्वास के ढाल को पकड़े रखिए। स्टेप बाय स्टेप, कदम से कदम, इंच बाय इंच, हर एक इंच में, प्रिसेप्ट अपॉन प्रिसेप्ट, एक एक कदम से, लेयर्स अपॉन लेयर्स, एक एक पहलू में, बिल्ड योर लाइफ इन क्राइस्ट, अपने जीवन मसीह में बनाइए। देयर इज नथिंग टू हरी माय डियर फ्रेंड्स, प्रिय मित्रों जल्दबाज करने की कोई जरूरत नहीं है। आवर जर्नी इज इटर्निटी, हमारा यात्रा तो अनंत काल के लिए है। यू नो गॉड गिव अब्राहम एंड सारा चिल्ड्रन व्हेन दे वर वेरी राइप इन देयर एज, आप जानते हैं अब्राहम सारा के लिए जब वो वृद्धावस्था में थे तब परमेश्वर ने बच्चा दिया। गॉड गिव एलिजाबेथ अ सन व्हेन शी वाज वेरी राइप इन हर एज, परमेश्वर ने एलिशाबा के लिए जब वो वृद्धा में थी तब परमेश्वर ने बच्चा दिया। गॉड इज नेवर इन अ हरी, परमेश्वर कभी भी जल्दबाज में नहीं है। ही हैज हिज ओन टाइम, उनके लिए अपना समय है। ही इज द लॉर्ड ओवर द टाइम्स, वो ही समय का प्रभु है। ही रूल्स ओवर टाइम्स एंड सीजंस, समय और ऋतु पर वही शासन करते हैं। द बाइबल सेज, बाइबल बताता है, टेक ऑन द शील्ड ऑफ फेथ, विश्वास का ढाल ले लीजिए। वॉक अहेड, आगे बढ़िए। मूव अहेड, आगे बढ़ते रहिए। यू नो लेट मी टेल यू माई डियर फ्रेंड्स, प्रिय मित्रों मैं आपको बताना चाहता हूँ, आई ऑनर अ लॉयल पर्सन More than an anointed person. मैं नेक इंसान का कदर करता हूँ, आदर करता हूँ ज्यादा से ज्यादा अभिषेक व्यक्तियों से। Anointing will come and go. अभिषेक आएगा चला जाएगा। But a loyal person. मगर एक नेक इंसान। Who walks with Jesus every day. जो हर रोज यीशु के साथ साथ चलता है। Through thick and thin. चाहे वो कठिन हो या सहज हो। Through sunshine and rain. चाहे सूरज चमके या बारिश भी पड़े। Even when he is sick or he is in good health. चाहे वो बीमार में हो या अच्छे सेहत में हो। इवन व्हेन देयर इज नथिंग टू ईट एट होम, चाहे अपने घर में खाने के लिए भी कुछ ना हो। वेदर ही हैज प्लेंटी इन स्टोर रूम, या अपने भंडार में पूरा भरपूर हो। दिस पर्सन गोज ऑन वॉकिंग विद गॉड, वो लगातार परमेश्वर के संग चलता रहेगा। ही कैरीज हिज क्रॉस एवरी डे, उसके क्रूस को रोज उठाए चलता है। एंड ही वॉक्स विद जीसस, वो यीशु के संग संग चलता है। करेज ऑलवेज नेवर रोर्स लाइक अ लायन माय डियर फ्रेंड्स, साहस के मतलब ऐसा नहीं कि हर वक्त सिंह के समान आप जो है धाड़ना देने पाए। इट डजंट रोर एवरी डे लाइक अ लायन, हर रोज सिंह के समान धाड़ना नहीं देता है। मेनी टाइम्स करेज इज अ वेरी स्मॉल वॉइस, कई बार साहस एक धीमी आवाज है। दैट वॉइस सेज आई विल ट्राई अगेन टुमारो, वो आवाज कहता है कल मैं जरूर प्रयास करूंगा। आई विल वॉक विद गॉड अगेन टुमारो, फिर से मैं कल परमेश्वर के साथ चलूंगा। आई विल टेक हिज हैंड्स अगेन टुमारो, फिर से मैं कल उसके हाथ को थामूंगा। आई विल कैरी माय क्रॉस एंड वॉक विद जीसस, अपना क्रूस उठा के मैं यीशु के साथ चलूंगा। माय डियर फ्रेंड्स दैट इज आल्सो करेज, मेरे प्रिय मित्रों वो भी साहस है। He walks with God. वो परमेश्वर के संग चलता है। It may seem a little step. देखने में एक छोटा सा कदम क्यों ना लगे। It may seem a little effort from his side. अपने तरफ से एक छोटी सी प्रयास क्यों ना लगे। God honors such person. ऐसे पर लोगों को परमेश्वर आदर करता है। God loves such people. ऐसे लोगों से परमेश्वर प्रेम रखते हैं। Who in spite of all the circumstances that they face. हर परिस्थितियों को सामना करने के बावजूद भी will carry that shield of faith. वो विश्वास के ढाल को उठाए चलते हैं। And will walk ahead. और वो आगे बढ़ते रहेंगे।
will move ahead. वो आगे बढ़ते रहेंगे. You know what happens when you do that? क्या आप जानते क्या होता है ऐसे करते समय? You will capture territories. आप सीमाओं को अपने वश में करेंगे. You will extend your tent. अपने तंबू को विस्तार करेंगे. You will begin to grow. आप बढ़ने लगेंगे. King David says in Psalms. दाऊद राजा भजन में कहते हैं. In my despair. मेरे दुख की घड़ी में. You enlarge my heart. मेरे हृदय को आप फैला दीजिए. What a beautiful prayer. मेरे हृदय को आप फैलाते हैं. When I go through trouble sometimes. जब मैं कठिनाइयों से होके जाता हूँ. My heart gets extended, O Lord. मेरा प्रभु, मेरा हृदय वो फैल जाता है. What a powerful prayer. कितना सामर्थी प्रार्थना है. Many times we don't want trouble to come in our way. कई बार हम अपने राहों में समस्या को नहीं चाहते हैं. But this is the way that God is grooming His end time army. मगर इसी रीति से परमेश्वर अंतिम दिनों की सेना को वो छाटता है. Shield of faith. विश्वास का ढाल. And take the helmet of salvation. उद्धार का टोपी पहन लो. And the sword of the spirit. और आत्मा का तलवार. The helmet is always worn on the head. सिर की टोपी सिर्फ सिर पे ही पहना जाता है. Now why do we put a protection in our head? क्यों हम अपने सर पे सुरक्षा डालते हैं? So that our brain is protected. जिससे कि हमारा दिमाग सुरक्षित हो. Our thinking system is protected. सोचने की तरीके सुरक्षित हो जाएं. Our thought process is protected. हमारी सोचने की प्रक्रिया वो सुरक्षित होने पाए. Salvation is always about how you think. उद्धार हर वक्त उस विषय पे मायने रखता कि क्या सोचते हैं आप. What do you think in a particular situation? एक नियुक्त परिस्थिति में क्या सोचते हैं आप? A true person's character comes out when he is pressed into the hot fire of persecution. एक सच्ची व्यक्ति की स्वभाव तब ही प्रकट होता है जब वो सताव की उस गर्मी को सहने लगता है. वो गर्म प्रकट होता है. How do you protect your head, my dear friends? प्रिय मित्रों, अपने सिर को कैसे सुरक्षित रखते हैं? How do you protect your head? अपने सिर को कैसे बचाते हैं? Romans chapter 12 verses 1 and 2 says. रोमियों 12 अध्याय का 1 और 2 पद कहता है. We need to renew our heart. हमें हमारे मन को नया करना है. We need to renew our minds. हमारे सोच को नया करना है. Wash away the old filthy thinking process. गंदी बुरानी बुरी विचारों को धो दीजिए. And keep new things in your heart. नई बातों को अपने हृदय में रखिए. Think the thoughts of God. परमेश्वरीय विचार को सोचिए. My dear friends. प्रिय मित्रों. And then there is the sword of the spirit. तब आपके पास आत्मा का तलवार है. So many weapons, all defensive. इतने सारे हथियार हमारे सुरक्षा के लिए. And there is one weapon. अब ये एक हथियार है. It is the sword of the spirit. वो आत्मा का तलवार है. Which is the word of God. जो परमेश्वर का वचन है. How to fight the enemy? शत्रु से कैसे लड़ना है? Not with arguments. वाद विवाद से नहीं. Not with philosophy. तत्व ज्ञान से नहीं. Not with theology. धर्म विज्ञान से नहीं. Not with beautiful inspiring quotations. एक सुंदर बहकाने वाली शब्दों से नहीं. It is through the word. वो वचन के द्वारा. You know when Jesus was tempted by the enemy. जब आप जानते हैं कि यीशु शत्रु के द्वारा परखा गया. Satan used the word of God. शैतान ने परमेश्वर के वचन को इस्तेमाल किया. And Jesus answered him back the word of God. यीशु मसीह ने उसके पलटा वचन में ही दिया. If you want to win your enemy. अगर आप अपने शत्रु पर जीतना चाहते हैं. If you want to overcome Satan. अगर आप शैतान पर जयवंत होना चाहते हैं. If you want to be victorious over your circumstances. अपने परिस्थितियों में आप जीतना चाहते हो. Learn to use the word of God. सीखिए कि परमेश्वर के वचन को इस्तेमाल करने के लिए. You can only use the word of God when it has filled your life. परमेश्वर के वचन तब ही इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपके जीवन में भरा हुआ हो. If the word of God has not filled your life. अगर आपके जीवन में परमेश्वर के वचन नहीं भरा हुआ हो. Then other things will come out. बाकी बातें निकलने लग जाएंगे. That will not help you to fight your battle. वो आपके लिए मदद नहीं करेगा आपके युद्ध को लड़ने के लिए. Every circumstances. हर परिस्थिति. Use God's word. परमेश्वर के वचन को इस्तेमाल करिए. Fight your battle with God's word. परमेश्वर के वचन से अपने युद्ध को लड़िए. And let me tell you, my dear friends. प्रिय मित्रों, मैं आपको कहना चाहता हूँ. This is sure victory. यही आपका जीत है. You will certainly become victorious. निश्चय आप जयवंत होंगे. I guarantee you your victory. आपकी जीत का प्रमाण मैं देता हूँ. If you stand in the word. अगर आप वचन में स्थिर खड़े हो. If you speak the word.
अगर आप वचन को बोलते हो, इफ यू लिव द लाइफ ऑफ वर्ड, वचन की जिंदगी आप जीते हो, देन यू विल बी अ श्योर ओवरकमर, निश्चय तब आप एक जयवंत बनेंगे। नथिंग कैन विदस्टैंड ऑन योर वे, आपके मार्ग में कोई भी चीज आपके विरोध में खड़ा नहीं हो सकता है। You will overpower your enemy. अपने शत्रु पर आप जो है जीतने पाएंगे। Because the word was in the beginning. क्योंकि वचन आदि में था। Word rules over everything. वचन हर बातों में शासन करता है। So the sword is the word. इसीलिए तलवार वचन है। When you go to fight your enemy. जब आप शत्रु से लड़ने के लिए जाते हैं। Is your sword ready? क्या आपका तलवार तैयार है? Are you reading God's word? क्या परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं? Are you meditating on His word? उसके वचन पे मनन करते हैं? Think about it. सोच के देखिए। If you have not, अगर ऐसा नहीं किए हैं, start meditating on God's word. परमेश्वर के वचन पे मनन करना शुरू करिए। Joshua chapter 1:8 says. यहोशू पहला अध्याय 8 पद कहता है। If you read and meditate on the word, अगर आप परमेश्वर के वचन पढ़कर उस पे मनन करते हो, you will succeed in whatever you do. जो कुछ आप करेंगे उसमें आप जीतेंगे. And you will succeed wherever you go. जहां कहीं पे भी आप जाएंगे जीतेंगे. God bless you. परमेश्वर आपको आशीष दे. इस टीवी का दार्जिलिंग एवं सिक्किम का प्रिय दर्शक वृन्द, अब तपाईले आफ्नो भेटी कालिम्पोङ जीसस मिनिस्ट्रीज कार्यालयमा पठाउनको निम्ति हाम्रा दार्जिलिङ अनि सिक्किमका प्रतिनिधिहरूलाई बुझाउन सक्नुहुन्छ. हाम्रो दार्जिलिङको प्रतिनिधि हुनुहुन्छ पास्टर सरोज रोङगोङ, ठेगाना AJC बोस रोड, सर्किट हाउस, दार्जिलिङ 734101, पश्चिम बङ्गाल. सम्पर्क नम्बर 9851025098, 9564371338. सिक्किमको निम्ति श्रीमती छोडेन लेप्चा मार्फत सुरेश छेत्री, छोजाङ भुटिया बिल्डिङ, आरिथाङ, आरिथाङ स्कुल छेउ, गान्तोक, सिक्किम 737101. सम्पर्क नम्बर 7797888563. तपाईँले आफ्नो चेक और डिमान्ड ड्राफ्ट जिजस मिनिस्ट्रीज नाम गरेर पठाउन सक्नुहुन्छ. हाम्रो कार्यालयको ठेगाना यस प्रकार छ: जिजस मिनिस्ट्रीज, प्रेमताम रोड, मिस्टर कटेज, पोस्ट अफिस, कालिम्पोङ 734301. अधिक जानकारीको निम्ति सम्पर्क गर्नुहोस् 03552255052. हाम्रो इमेल आइडी छ jmkpg@jesusministries.org. If you are blessed by this program, please send your testimonies and feedbacks to Angel TV, Villivakkam, Chennai 600049, Tamil Nadu, India. Our email ID is programs.hindi@angeltv.org. अगर आप इस कार्यक्रम से आशीषित हैं, तो अपनी गवाही और विचार हमें इस पते पर भेजिए. Angel TV, Villivakkam, Chennai 600049, Tamil Nadu, भारत. हमारा ईमेल आईडी है programs.hindi@angeltv.org.